लहसुन एंटीबायोटिक होता है और इससे क़ुव्वत मुदाफ़त में भी बहुत इजाफा होता है। अब आपने नज़ला ज़ुकाम से बचने के लिए करना ये है कि चंद जवे लहसुन के छीलकर एक गिलास पानी में उसका कावा तैयार कर लें और रात को सोने से पहले 1 कप पी लिया करें। अगर मसला ज़्यादा है तो सुबह शाम 1 कप पिएं। इसके अलावा अगर आपको खांसी भी है तो उस मसले से भी आपको बहुत जल्द निजात मिल जाएगी। और अगर आपके गले में रेशा का मसला है, गले में रेशा गिरती है, बलगम बनती है, तो इसके लिए भी यही नुस्खा है। हफ्ते में 2-4 मरतबा ये कावा सुबह शाम पी लिया करें। इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत फ़ायदा होगा और छोटे मोटे मसाइल से इसी तरह आपको आसानी से निजात मिल जाएगी और आप बिल्कुल सेहतमंद और ठीक ठाक हो जाएंगी।